फ्लिपकार्ट से मैंने अभी एक ऑर्डर मंगाया जिसमें मैंने कीबोर्ड माउस मंगाया था। उसमें इस तरह से उन्होंने पैकिंग की है। अब इसके अंदर कीबोर्ड माउस सुरक्षित है या नहीं, इसको ओपन करने के बाद ही पता चलेगा। थोड़ा सा इधर से देखिए, ऐसा ओपन भी है। और ये जो कीबोर्ड है एंड्रॉयड, iOS और विंडोज़ और जो एंड्रॉयड टीवी है जिसमें कीबोर्ड लग सकता है, उसके साथ ये सबके साथ कनेक्ट हो जाता है, एकदम जैसे मैजिक हो। तो इसका नाम भी रखा गया है ज़ूक मैजिक पैड। तो इसमें कीबोर्ड माउस जो है 2 चीज़ों के साथ कनेक्ट हो जाता है, एक BT के साथ, एक उसके साथ अपनी पर्सनल डिवाइस आती है उसके साथ आसानी से ये कनेक्ट हो जाता है। तो इसको हम लोग चलिए पूरी अनबॉक्सिंग देखते हैं और कैसे इसको एंड्रॉयड के साथ कनेक्ट करना है ये भी हम लोग देखेंगे। इस बॉक्स के अंदर से माउस और कीबोर्ड वाला बॉक्स को बाहर निकाला जाए और देखा जाए ये ठीक ठाक है या फिर टूटा है कुछ अंदर से, क्योंकि डब्बा बाहर से तो इतना बड़ा दिख रहा था, अंदर से तो छोटा डिब्बा निकला है। तो इसको करते हैं अलग और इसको ओपन किया जाए। तो इधर टेप और इधर टेप, दोनों साइड टेप लगाए हुए हैं और देखिए इस तरह से कीबोर्ड और माउस दिख रहा है। और इसमें देखिए ये टैब बना हुआ है, टैब के साथ हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। तो अगल बगल से तो कुछ ओपन करने के लिए स्पेशल है नहीं, तो हम लोग को टेप ही निकालना पड़ेगा। तो चलिए इसका हम लोग पहले टेप निकाल लेते हैं। अच्छा, आप इसमें बाहर देखिए काफ़ी कुछ इन्होंने लिख रखा है। इसमें बताया है कि इसमें जो कीबोर्ड है इसमें AAA बैटरी साइज़ लगता है, 2 बैटरियाँ लगेंगी। माउस जो है चार्ज हो जाता है और साथ में ये जो कीबोर्ड माउस है ब्लूटूथ वर्जन 5.0 के साथ आते हैं। और जो माउस है 2 तरीके से कनेक्ट होता है, एक BT और 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के रिसीवर के साथ। तो जो रिसीवर है इसमें माउस में ही है कि अलग से दिया हुआ है वो भी देखेंगे। और टाइप A ही रिसीवर सब में आता है, तो हो सकता है माउस में भी टाइप A ही रिसीवर होगा। तो ये है कीबोर्ड, ब्लैक कलर का मैंने ही मंगाया था, ब्लैक कलर ही निकला है इसमें और काफ़ी अच्छे से इसको कवर कर रखा है। और ये है माउस, बाहर निकल जा। हाँ, इसके अंदर माउस देखिए ब्लैक कलर का काफ़ी अच्छा सा बिल्कुल फिनिश दिया हुआ है, क्रोम फिनिश है। और पीछे इसको घुमा के देखते हैं तो इसमें देखिए ये रिसीवर देखिए लगा हुआ है इसमें, और साथ में ये लाइट है, जब ऑन होगा तब ये। और ये देखिए इसमें स्विचेस लगे हुए हैं, BT का भी दिखाया हुआ है उसमें और उसका दिखाया है। तो मैं ये देखिए निकाल के दिखाता हूँ आपको रिसीवर। ये देखिए टाइप A ही रिसीवर है ये। तो अगर हम लोग टीवी में या लैपटॉप में लगाना चाहें तो इसको लगा सकते हैं। एंड्रॉयड फ़ोन में तो BT ही वर्क करेगा अच्छे से। ठीक है, इसको इसमें फिर से लगा देते हैं, नहीं तो खो जाएगा। और हाँ, ये देखिए फ़ोन स्टैंड है। ठीक है, इसमें हम लोग जैसे कि वर्क कर रहे हैं तो फ़ोन इसमें रखने के लिए ये काम देगा। ठीक, और साथ में और भी दिखा दूं मैं, ये जो कार्ड है ये वारंटी कार्ड दिया हुआ है, 1 ईयर का वारंटी कार्ड है। ये 1 साल की वारंटी हम लोग को इस कीबोर्ड साथ मिलती है। मतलब कि 1 साल की गारंटी तो किसी के साथ नहीं मिलेगी वारंटी हमें, तो ये ख़राब नहीं होने वाला है। और साथ में ये देखिए लिखा पड़ी है साथ में कि किस तरह से इसको कनेक्ट करना है और क्या क्या प्रोसीजर है, सारा इसमें दिया हुआ है। तो आप अगर ना कनेक्ट कर पाएँ तो इसको पढ़ करके कनेक्ट कर सकते हैं। मैं इसको अपलोड कर रहा हूँ 4K में, तो आप वहाँ से जा करके जो है स्लो करके देख लेना है इसको, या फिर पॉज करके। और ये देखिए 2 बैटरीज दी हुई हैं AAA की, तो ये भी चार्ज नहीं होंगी, सिर्फ माउस चार्ज होता है हमारा। तो हमें ये बैटरीज बार बार चेंज करनी पड़ेंगी। आप या फिर चार्जिंग वाली बैटरी मार्केट से ले सकते हो, साथ में उसका चार्जर भी। तो कीबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए लैपटॉप के साइज़ का कीबोर्ड है, फुल साइज़ तो नहीं है जैसा लैपटॉप वगैरह में आता है। जो 15 इंच के स्क्रीन वाले लैपटॉप होते हैं, फुल साइज़ के लैपटॉप, तो उस साइज़ का कीबोर्ड साइज़ है। और काफ़ी पतला भी है, काफ़ी अच्छा लुक है इसका। और पीछे देखिए बैटरीज कहाँ लगती हैं, तो इस जगह पे इसको खोल के दिखाता हूँ मैं। यहाँ पर हाँ देखिए बैटरी यहाँ पर लगने वाली है। तो इस तरह से जैसे इसमें दिख रहा है ना, इसी तरह से हम लोग बैटरी इसमें लगानी है और 2 बैटरी इसमें लगेंगी। और ये इसमें साइड में ये देखिए स्विच बने हुए हैं, ये ऑन ऑफ के लिए है और इसके बगल में ये कनेक्ट करने के लिए। तो आप कनेक्ट कैसे करना है, पहले ऑन करना है, फिर कनेक्ट वाले उसमें क्लिक करना है। तो मैं बता क्यों रहा हूँ, आपको करके दिखाता हूँ ना। तो ये रहा हमारा सारा सेटअप, क्या क्या उसके साथ मिला था वो। और हम फ़ोन में BT ऑन करने वाले हैं। तो ये जो BT का ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर, इसको हम यहाँ से क्लिक करके ऑन करते हैं। पहले लॉन्ग प्रेस करेंगे ताकि ये ओपन हो जाए। और प्लस पेयर डिवाइस लिखा हुआ है ना, ठीक, इसमें हम लोग प्लस करेंगे। पहले कीबोर्ड और माउस को कनेक्ट करते हैं। तो ये हमारा माउस है, पहले हम लोग माउस को कनेक्ट करके दिखाते हैं। तो ये रिसीवर है, इसमें देखिए लिखा है एक साइड BT और एक साइड 2.4 गीगाहर्ट्ज़। तो हम लोग BT साइड वाले में इसको स्लाइड कर देंगे। लाइट ऑन हुई थी ना, परमानेंट नहीं जलेगी, जब कनेक्ट हो जाएगा तभी परमानेंट जलने लगेगी। तो अब यहाँ पर देखिए प्लस पेयर डिवाइस में हम लोग यहाँ पर कनेक्ट करेंगे।
क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखिए इसमें लिखा है ना मैजिक पैड माउस, बस इसमें क्लिक करना है। देखिए क्लिक करते ही पेयर वाले में क्लिक करेंगे और माउस पेयर हो जाएगा। लाइट जलने लगी, देख रहे हैं आप। बस हाँ, ये माउस देखिए कनेक्ट हो चुका है, ऊपर कर्सर भी आ गया। और अब इसके बाद हम लोग की बारी है किसकी, कीबोर्ड की। ठीक, अब चलेंगे हम लोग कीबोर्ड की तरफ। माउस देखिए कितने अच्छे से वर्क कर रहा है और कर्सर ब्लैक इसलिए है क्योंकि हमने डार्क थीम लगा रखी है। स्पेशली अगर लाइट थीम होती तो लाइट कर्सर होता। अब इस कीबोर्ड को घुमाते हैं। घुमाने के बाद यहाँ देखिए ये कनेक्ट ऑप्शन है, ये ऑन ऑफ का ऑप्शन है। तो इसको हम क्या करते हैं, पहले ऑन कर लेते हैं। ठीक है, तो इसको ऑन किया। ऑन करने के बाद कनेक्ट वाले में क्लिक करेंगे। ठीक, हाँ फ़ोन ऑन हो गया। सेट कर लेते हैं। अब कनेक्ट वाले में क्लिक करते हैं। ये जो बटन है इसको यहाँ से क्लिक किया जाए। ओके, अब इसको सीधा रखेंगे। अब उसके बाद हमें देखिए वहाँ पर लाइट चलने लगी, मतलब कि ये एक्टिव हो चुका है। अब हमें फंक्शन के साथ 1 प्रेस करना है। फंक्शन के साथ 1 प्रेस करेंगे और पेयर डिवाइस में प्लस करेंगे तो मैजिक पैड कीबोर्ड लिख करके आ गया ना। बस इसमें हमें क्लिक कर देना है और पेयर में क्लिक, बस कीबोर्ड भी कनेक्ट। मतलब कि हम एक साथ 2 डिवाइस मैंने कनेक्ट कर ली BT से ही फ़ोन में। अब आप देखेंगे कि टैप, देखो मैं दबा रहा हूँ और ये देखिए सारे उसमें चलने लगा ना कीबोर्ड ऊपर नीचे, देखिए सिलेक्ट हो रहा है ना। हाँ चलिए इससे कुछ लिख करके मैं दिखाता हूँ। उसमें जा कर के ये देखिए इसमें सारे फंक्शन हैं कि किस तरह से किस में वर्क करता है। एंड्रॉयड में क्या क्या शॉर्टकट कीज़ हैं आप वहाँ से देख के पॉज करके देख सकते हो। और ये देखिए एंड्रॉयड में भी इस तरह से वर्क कर रहा है अच्छे से। बस इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। अगर आप नए व्यूअर हैं तो रेड सब्सक्राइब बटन को दबा करके इसे ग्रे कर दीजिए। रोड क्रॉस करते समय, रोड पर गाड़ी चलाते समय फ़ोन बिल्कुल मत चलाइए क्योंकि दुर्घटना के चांसेस बढ़ जाते हैं। सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और अपने फैमिली का भी ख्याल रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।